अगर आपको ऐसी आवाज़ें आपके कीबोर्ड में आ रही है तो मैं आपको बताऊंगा कैसे इसको बंद करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को खोलना है। उसके बाद यहाँ एक सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है कीबोर्ड। जब आप कीबोर्ड यहाँ सर्च कर लेंगे तो यहाँ पर आपको सैमसंग कीबोर्ड दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर सैमसंग कीबोर्ड जो दिख रहा है इसको बंद कर देना है। सिर्फ इतना करना है आपको। इसके बाद आपको कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देगी। मैं अपना माइक हटा लेता हूँ और फिर आपको सुनाता हूँ। मैंने माइक हटा लिया, अब देखिए कोई भी आवाज़ नहीं आ रही। सो इस तरीके से आप इसको ठीक कर सकते हैं। आपका सैमसंग का कीबोर्ड अब से टक टक की आवाज़ नहीं करेगा, ठीक है। समझ गए? चलो जी, बाय।